अरे चप्पू, जरा सा गंदगी आया कि नहीं? मेरा गला यूट्यूब पर लाइव चला गया है क्या? अरे नहीं गप्पू, जब गले और फेफड़ों में धूल, धुआं या कफ जाता है तो बॉडी को खतरा लगता है। खतरा? कैसा खतरा? तो फिर बॉडी क्या करती है? अरे ओ गंदगी, अभी के अभी बाहर निकल। मतलब खांसी दुश्मन नहीं है, ये बॉडी का सिक्योरिटी गार्ड है। हाँ बिल्कुल सही, बस ज्यादा दिन चले तो डॉक्टर बुलाओ। और ऐसी मजेदार फैक्ट के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।